भारत माता की, भारत माता की, मंबा चरणों में आई गुजरात आ पहली चूंटी सभा संबोधन करने मने सौभाग्य मब्य है अबे मुको भाई बहु थी ग्रो आ फोटा वाला भाईओ पण फोटा नीचे राखो पाछळ देखातुं नथी दीकरी ने कहो भाई फोटो नीचे लेकिन बेसे शांति थी साथियों भाई आपे आपने को बताओ जो फोटो जो ली तो मैं साथियों गुजरात धरतीए मने जे संस्कार आप्या, जे शिक्षण आप અને ખૂબ લાંબો સમય સુધી મને મુખ્યમંત્રી રાખીને આપે જે મને અનુભવ કરવાની તક આપી એ બધું આજે મને દિલ્હીમાં લેખે લાગે છે હમણાં સંચાલક બેન કહેતા હતા કે પીએમ સાહેબ जी हमारा सीआर पाटिल पण बोल्या पीएम साहेब आ पीएम पी बीएम तो बता दिल्ली में वही तो आपणा नजर भैया आयासी अने आज आपने बच्चे आवो जुटणी री शुरुआत ने पहली सभा આજે આ કર્મઠ માતાઓ બહેનોના ક્ષેત્રમાં થઈ રહી છે અને શરૂઆત એક બેન ઉમેદવાર માટે આશીર્વાદ માંગવાથી થઈ રહી છે મારા માટે ગર્વની વાત છે ઘણું બધું મારે કહેવાનું છે પણ શરૂઆતમાં જરા હિન્દીમાં બોલીશ અને પછી આપણે ગુજરાતીમાં વાતો કરીશું પહેલા તો આજે ગુજરાતનો સ્થાપના દિવસ અને ગુજરાતનો સ્થાપના દિવસ આપણા બધા માટે નવા સંકલ્પનો દિવસ નવી ઉર્જા માટેનો દિવસ અને એ નિમિત્તે આ વખતે આપણે સંકલ્પ લઈએ પહેલી મે કે વિકસિત ભારત બનાવવા માટે વિકસિત ગુજરાત બનાવવામાં हमें कोई कमी नहीं रहવા દઈએ आप सबने मुझे 2014 में दिल्ली में भेज करके देश की सेवा करने का अवसर दिया और वो दिन याद कीजिए 2014 के पहले जो सरकार थी तब देश में चारों तरफ जो खबरें रहती थी आतंकवाद गोटाले चारों तरफ भ्रष्टाचार सारे नीति निर्णय ठंडे बस्ते में पड़े थे देश निराशा की गर्त में डूब गया था देश का नौजवान यह सोच रहा था कि मेरा भविष्य का क्या होगा और ऐसे विकट कालखंड में आप लोगों ने मुझे देश की सेवा करने का मौका दिया और जैसा आपने मुझे ट्रेनिंग दी थी जैसी आपने मुझे शिक्षा दी थी मैंने मेहनत करने में कोई कमी नहीं रखी पल पल देशवासियों के नाम पल पल देश के नाम आपके नाम और मैंने कोशिश की कुछ संकट भरी स्थिति से देश को बाहर निकालू सामान्य मानवीय की उम्मीदें पूरी करूं आप मेरे गुजरात के भाई बहन आप मुझे करीब 25 साल से सरकार में काम करते हुए देखा है और आप भी कह सकते हैं कि जिस अपेक्षा से आपने भेजा था जिस आशा से देश ने मुझे बिठाया था उसको पूरा कर करके एक नया विश्वास जगाने में मां ने हम पर सब पर कृपा की है और आज देश एक नए विश्वास के साथ आगे बढ़ा 2019 में हर कोई मानता था कि दोबारा तो सरकार बनी नहीं सकती है और सरकार न बने इसके लिए दुनिया भर के खेल भी चले थे लेकिन 2019 में दोबारा आपने मुझे अवसर दिया एक मजबूत सरकार का मैंडेट दिया और मैं फिर से एक बार देश की सेवा में खपने लगा ये 2024 का चुनाव ये 2024 के चुनाव में मेरे 20, 22, 25 साल के अनुभव को लेकर के आया हूं 10 साल मैंने देश को चलाया है जिस प्रकार से और देश जो नई ऊंचाई पर पहुंचा है और देश के सामर्थ्य को मैंने भली भांति जाना है समझा है उस सामर्थ्य से मैं पुजारी बन गया हूं और देश के उस सामर्थ्य के आधार पर मैं गारंटी लेकर के आया हूं गारंटी ऐसे नहीं दी जाती बहुत बड़ी हिम्मत लगती है लेकिन मेरे पास अनुभव था देश के सामर्थ्य को जानने पहचाने की शक्ति थी और मेरी गारंटी है आने वाले मेरे तीसरे टम में मैं हिंदुस्तान को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना के रहूंगा और जब देश तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा तब उसकी समृद्धि उसका सामर्थ्य उसका लाभ वर्तमान पीढ़ी को भी मिलेगा और आपकी आने वाली पीढ़ी को भी मिलेगा और ये काम की गारंटी लेके मोदी आया है तीसरी बार सरकार जब बनेगी चार जून को नतीजे आएंगे सौ दिन में क्या करना वो प्लान मैंने अभी से तैयार करके रखा है आप गुजरात वाले जानते हैं मैं जब भी यहां चुनाव में जाता था तो चुनाव के बाद क्या करूंगा तय करने में लग जाता था और पहले सौ दिन में भाजपा सरकार क्या काम कर सकती है वो तो हमने दिखाया था नर्मदा गेट से लेकर के सारे फैसले मैंने कर लिए थे आपको याद होगा ऐसे ही तीसरे कार्यकाल में गरीब कल्याण किसान कल्याण और उनके लिए विकास के लिए नए निर्णय नई गति नया संकल्प लेकर के हम आने वाले हैं और इसलिए आपको इस बार पहले से ही कहीं अधिक एकजुट होकर हर बूथ पर कमल खिलाना है और मेरी गुजरात बीजेपी वालों से और गुजरात के मेरे भाई बहन से सिर्फ सबकी सब लोकसभा की, सब की सीटें जीत करके मैं संतुष्ट होने वालों में से नहीं हूं इतना तो मेरा हक बनता है ना आठ लोग तो मारो हक बने ना बने अनेटले खाली बद्दी सीटों जीतवी जेऊ नहीं આપણે તો બધા પોલિંગ બૂથ જીતવા છે આ રીત પોલિંગ બૂથ જીતને કે સફળતા હે બનાસગણ રહે સે બેન રેખાબેન चौधरी और, और पाटण से भाई भरतसी डाभी वो विजयी हो करके दिल्ली आएंगे आपके आशीर्वाद से आएंगे और आप जब उनको एक वोट देंगे तो वोट उनको जाएगा इतना नहीं है वो वोट सीधा सीधा मोदी को जाएगा और जब वो वोट मोदी को जाएगा मतलब गारंटी पक्की हो जाएगी भाइयों बहनों मैं आज गुजरात के लोगों को सैल्यूट करूंगा उन्होंने अपनी सूझबूझ से यहां कभी भी अस्थिर सरकार नहीं आने दी आप किसी शॉर्ट टर्म प्रलोभन में नहीं पड़े। देश के कई राज्यों में राजनीतिक अस्थिरता ने उनका बहुत नुकसान किया है राजनीतिक अस्थिरता ने उद्योगों को नहीं पनपने दिया राजनीतिक अस्थिरता ने, ने इन राज्यों को बड़े विजन के साथ काम नहीं करने दिया आपने गुजरात को इन सबसे बचा कर रखा है इसलिए आपने एक बार कांग्रेस को गुजरात से हटाया तो फिर उसको पैर नहीं रखने दिया साथियों आज भी कांग्रेस के पास न मुद्दे हैं और न ही कोई विजन है और न ही उनके पास कोई काम करने का जज्बा है आप याद कीजिए 2014 में जब मैं पहली बार लोकसभा के मैदान में आया तो 2014 में कांग्रेस के मुद्दे क्या थे तब कांग्रेस ने यही चला एक चाय वाला क्या करेगा ये गुज्जू क्या करेगा ये उसको गुजरात की समझ है देश की क्या समझ आए ये दाल भात खाऊ वाला क्या करेगा यही चलता था कांग्रेस की सभा में चाय की कितनी लेकर के बेची जाती थी देखो ये मोदी आया ये मेरी मजाक उड़ाई जाती थी लेकिन देश ने उनकी हरकतों को ऐसा जवाब दिया ऐसा जवाब दिया जो कभी 400 सीट लेकर के बैठते थे वो 40 पर आ गए 2019 में जब दूसरा चुनाव आया उन्होंने कोई सबक नहीं लिया और क्या किया 2019 के चुनाव में निकल पड़े चौकीदार चोर है याद है ना चिल्लाते थे और कहते थे मोदी खून की दलाली करता है और राफेल राफेल के छोटे छोटे, छोटे खिलौने बना करके सभी सभाओं में घूमते थे राफेल लेकर के मंच पर भी इस बार संविधान लेके घूम रहे हैं उस समय राफेल लेके घूम रहे थे एचएल को लेकर के भांति भांति के जुट फैलाए जनता ने फिर एक बार उनकी स्थिति ऐसा पैदा कर दी कि वो अधिकृत रूप से विपक्ष भी नहीं बन पाए इतना हाल उनका खराब कर दिया साथियों 2019 के बाद इन्होंने मोदी का अपमान करने का अभियान और तेज कर दिया कांग्रेस के शहजादे ने गर्व के साथ पूरे मोदी समाज को पूरे ओबीसी समाज को चोर कह दिया मोदी क्योंकि गुजरात से हैं इसलिए पूरे देश में गुजरातियों के विरुद्ध नफरत फैलाने की एक भी मौका नहीं छोड़ा जा रहा है ये नहीं रुके इन्होंने मेरे माता पिता पर भी भला बुरा कहने में पीछे नहीं रहे भाई और बहनों अब 2024 में कांग्रेस और एनडी गठबंधन ऐसा झूठ लेकर के फिर से एक बार मैदान में आए हैं और उनकी जो इकोसिस्टम है वो भी उस जीट झूठ को हवा दे रही है संविधान दिखाते हैं आरक्षण ले लेंगे इसका डर दिखाते हैं पूरी तरह मन गणत गब्बाजी यही उनका काम है कभी कहते मोदी को कोई परिवार नहीं है तो क्या परिवार वालों को भ्रष्टाचार करने का लाइसेंस मिल गया है क्या कभी कहते मोदी को जेल में डाल देंगे कभी कहते मोदी का सर फोड़ देंगे ऐसी ऐसी बातें लेकर के वो चुनाव के मैदान में उतरे हैं और देखिएगा इस बार भी ये पहले से कम सीटों में सिमट जाएंगे साथियों अभी चुनाव के दो चरण पूरे हुए हैं पहले चरण में इंडी गठबंधन पस्त पड़ा और दूसरे में ध्वस्त हो गया यहाँ पड़ोस में राजस्थान का चुनाव पूरा हो गया है राजस्थान में उनको एक सीट मिलने की संभावना नहीं बची एक नहीं ये हाल है और इसलिए इंडी गठबंधन बोगलाट में कुछ भी कर रहा है ये लोग मोहब्बत की दुकान चलाने के लिए निकले थे अब मोहब्बत की दुकान में फेक वीडियो का बाजार खोल दिया है अब चुनाव में उनकी बातें नहीं चलती हैं तो फर्जी वीडियो बना करके फैला रहे हैं आप कल्पना कीजिए जिस पार्टी ने 60 साल तक देश पर राज किया इतने सारे इनके प्रधानमंत्री रहे मंत्री रहे जनता के पास जाने के लिए उनकी जुबान पर सत्य नाम का शब्द नहीं है और उनकी मोहब्बत की दुकान में फेक फैक्ट्री रूप में अब काम करने लगी है जिसे ये मोहब्बत की दुकान कहते थे वो दरअसल फेक फैक्टरी है कांग्रेस के वीडियो फेक कांग्रेस की बातें फेंक कांग्रेस के वादे फेंक कांग्रेस के नारे फेंक कांग्रेस की नीयत फेंक और लड़ना है मोदी है चाय वाला है मामूली है गरीब का बेटा है अरे आओ ना, यार दो दो हाथ कर लो हो जाए मुकाबला ये दाल भात खाने वाला क्या करता है दिखा देगा अरे हिम्मत है तो सामने से वार करो ये फेक वीडियो का गेम बंद करो कुछ पल लोगों को आप गुमराह कर पाओगे लेकिन इसकी बहुत बड़ी सजा भी ये देश आपको देगा साथ ही इन लोगों ने चलाया है मोदी 400 सौ सीट इसलिए मांग रहा है कि आरक्षण अरे उनको मालूम नहीं आज भी पार्लियामेंट जो पांच साल चली एनडीए के तीन सौ तो करीब करीब एमपी थे और बीजेडी जैसे लोग जो हमारे एनडीए में नहीं थे आंध्र की वाईएसआरसीपी हमारे एनडीए में नहीं थी जो हमें समर्थन करते थे वैसे भी पार्लियामेंट में पांच साल मेरे पास चार सौ की ताकत तो थी ही लेकिन न ये पाप करने के लिए हम पैदा हुए हैं न ही ये पाप करना हमारा रास्ता है बाबा साहब अंबेडकर ने जो संविधान दिया है देश के संविधान के निर्माताओं ने जो संविधान दिया है उस संविधान की सुचिता उस संविधान का संरक्षण और कांग्रेस वाले उनकी जमात कान खोल के सुन ले ये मोदी है मोदी जब तक जिंदा है मैं तुम्हें कभी भी धर्म के आधार पर आरक्षण का खेल खेलने नहीं दूंगा एस सी ओबीसी और सामान्य वर्ग के गरीब उनको जो आरक्षण मिला है संविधान के तहत मिला है बाबा साहब आम्बेडकर के आशीर्वाद से मिला है उस रत्ती भर भी कोई लूट नहीं सकता है तुम नारा जो इरादा है वो इरादा है कि दलित समाज आदिवासी समाज पिछड़े समाज के लोग सामान्य वर्ग के गरीब लोग जिनको आरक्षण मिला है उस आरक्षण में से लूट चलाकर धर्म के आधार पर तो मुसलमानों को आरक्षण देना चाहते हो मैं आज कांग्रेस के शाहजादे को कांग्रेस पार्टी को और कांग्रेस के सारे गाजे बाजे बजाने वाली जमात को चुनौती देता हूं मैं उनको चुनौती देता हूं अगर उनपे हिम्मत है घोषणा तो करें कि वे कभी भी धर्म के आधार पर न आरक्षण का दुरुपयोग करेंगे न संविधान में खिलवाड़ करेंगे न ही धर्म के आधार पर किसी को आरक्षण देंगे घोषणा करो हिम्मत हो तो नहीं करेंगे क्योंकि दाल में कुछ काला है मैं डंके की चोट पर कहता हूं उनको और मैं दुनिया और देश के सामने रिकॉर्ड पर कह रहा हूं भारतीय जनता पार्टी को जब तक बीजेपी है जब तक मोदी है बाबा साहब आम्बेडकर ने भारत के संविधान ने एससी, एसटी, ओबीसी और सामान्य वर्ग के लोगों को जो आरक्षण दिया है उसकी पूरी रक्षा की जाएगी उस पर कोई कभी चोट नहीं आने दी जाएगी और जो लोग धर्म के आरक्षण नाम पर देना चाहते हैं वो घोषित करें क्योंकि उन्होंने आंध्र में प्रयोग कर चुके हैं वे कर्नाटक में प्रयोग कर रहे हैं वोट बैंक के लिए दलितों का आरक्षण छीनना चाहते हैं वोट बैंक के लिए आदिवासियों का आरक्षण छीनना चाहते हैं वोट बैंक के लिए ओबीसी का आरक्षण छीनना चाहते हैं कर्नाटक में उन्होंने क्या किया रातों रात सभी ओबीसी समाज को उन्होंने मुसलमानों को ओबीसी घोषित कर दिया और ओबीसी को जो आरक्षण मिलता था रातों रात डाका डाल करके उसका एक हिस्सा लूट गए क्या ये देश में चलेगा क्या चलेगा क्या यह चलने तू क्या मैं और इसीलिए आज झूठ फैलाने में लगे हैं गुमराह करने में लगे हैं और इंडी गठबंधन क्यों मेरी चुनौती है घोषित करें कि वो गारंटी दे देश को लिखित में दे क्योंकि उन पर भरोसा नहीं कर सकते कि वो धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं देंगे घोषित करें दूसरी घोषणा करें एस सी एस टी ओबीसी और सामान्य वर्ग के आरक्षण को कभी भी हाथ नहीं लगाएंगे करें घोषणा नहीं करेंगे मैं जानता हूं ये कभी भी ऐसा लिख कर नहीं दे पाएंगे और देखना आप मीडिया का उनकी जो जमात है ना जो उनके गाजे बाजे बजाते हैं वो मेरी इस चैलेंज को ही दबा देंगे क्योंकि उनकी रक्षा में लगे हैं पर भाइयों तमें गुजराती मैंने मोटो करो जन तुम्हें चिंता करो हा ये खेल पूरा हो जाए वक्त <laughs> साथियों આ ચૂંટણીમાં મારે એવા લોકો સાથીઓ જોડે વાત કરવી છે ખાસ કરીને જેમની ઉંમર પાંત્રીસ ચાલીસ પિસ્તાલીસ હવે જે લોકો પહેલીવાર અઢાર વર્ષના થયા છે મત મળ્યા હશે એમને પહેલાંની દેશની શું દશા હતી એની ખબર જ નહીં હોય કારણ કે જેને હવે પહેલો વોટ મળ્યો હશે એ હું જ્યારે પ્રધાનમંત્રી બન્યો એલા પહેલાં તો એ બિચારો આઠ વર્ષનો હોય દસ વર્ષનો હોય બાર વર્ષનો હોય એને એ વખતે શું દશા હતી દેશની ખબર જ નહીં હોય એકવાર જરા આજકાલની પેઢી તો ગૂગલ વાળી છે ને જરા ગૂગલ પર જઈને જૂના છાપા શોધજો હેડલાઇન ચોરી લૂંટ આજ આવતી હતી અને આજે શું સમાચાર આવે છે આટલા પકડ્યા આટલા કરોડ કબજે કર્યા જેલમાં નાખ્યા અને એનો જ ફફડાટ છે મને કહો ભાઈ આ દેશના લોકોની કાળી મજૂરી કરીને જે ટેક્સ આપ્યો હોય એને હું લૂંટવા દઉં લૂંટવા દેવાય અને આ રાઉન્ડ ઠીક કરવા જોઈએ કે ના કરવા જોઈએ હવે હું એક કામ કરું છું વાર ખેંચે છે તમને આ વખતે કોંગ્રેસની સ્થિતિ એવી છે તમારે સરકાર બનાવી હોય ને તો ઓછામાં ઓછી બસો બોતેર સીટો તો એમપી જોઈએ તમારી ભાઈ અમારી સિવાય ભાજપ સિવાય આ દેશમાં એક પણ પોલિટિકલ પાર્ટી કોંગ્રેસ પણ બસો લડાવતા જ નથી બોલો એટલે તમે લડાવતા નથી સરકાર બનાવીશું આજે તો એમની સ્થિતિ એવી છે કે આ એમનું જે શાહી પરિવાર છે ને દિલ્હીમાં રહે છે એમની દશા એવી છે કે પોતે આ વખતે કોંગ્રેસને વોટ નહીં આપીએ કે બોલો આ મોદી સાહેબ ની જ છે થાય શાહી પરિવાર કોંગ્રેસને વોટ જ નહીં આપીએ કે આ વખતે ત્યાં કોંગ્રેસ નો ઉમેદવાર જ નથી અહીંયા આપણા ત્યાં ગુજરાતના મોટા નેતા હતા અહેમદભાઈ અહેમદભાઈ તો હવે રહ્યા નહીં અહેમદભાઈ નું પરિવાર ભરૂચમાં રહે છે એમની દશા એવી કોંગ્રેસને મત નહીં આપે અહેમદભાઈ નું પરિવાર કોંગ્રેસને વોટ નહીં આપીએ કે